हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल बायोनीटोलॉजी। आज हम पढ़ने वाले हैं कार्डियक साइकिल। अब कार्डियक साइकिल क्या होता है? कार्डियक साइकिल इज़ अ सीक्वेंशियल इवेंट। एक सीक्वेंस में परफॉर्म हो रहा है। क्या परफॉर्म हो रहा है? रिपीटिंग पैटर्न्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन ऑफ द हार्ट। और हार्ट हमारा कैसे बनता है? एट्रिया और वेंट्रिकल से। तो रिपीटिंग पैटर्न्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन ऑफ बोथ एट्रिया एंड वेंट्रिकल्स, करेक्ट, जो कि है हमारा हार्ट। तो एक साइक्लिकल इवेंट है, एक सीक्वेंस में परफॉर्म हो रहा है। क्या रिपीट हो रहा है? क्या सीक्वेंस में परफॉर्म हो रहा है? कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन ऑफ बोथ एट्रिया एंड हार्ट, एंड इट विल रिपीट अगेन एंड अगेन। अब हम कॉन्ट्रैक्शन को एक और चीज़ बोलते हैं जो कि है सिस्टोल। ठीक है, ये याद रखना है क्योंकि अभी हम सिस्टोल और डायस्टोल ही बोलेंगे कॉन्ट्रैक्शन को, और रिलैक्सेशन को हम बोलेंगे डायस्टोल। ठीक है, नाउ लेट्स टॉक अबाउट कि हम कार्डियक साइकिल के कितने पार्ट होते हैं और कैसे परफॉर्म होता है। 3 पार्ट्स में होगा कार्डियक साइकिल। फर्स्ट इज एट्रियल सिस्टोल, ओके। सेकेंड इज वेंट्रिकुलर सिस्टोल, and third is joint diastole. करेक्ट, बट लेट्स स्टार्ट विथ जॉइंट डायस्टोल। जॉइंट डायस्टोल में क्या है कि हमारे सारे जो चेम्बर्स हैं, बोथ एट्रिया एंड वेंट्रिकल्स आर इन अ रिलैक्स स्टेट। डायस्टोल का मतलब रिलैक्स था, ठीक है। जॉइंट का मतलब दोनों एट्रिया और वेंट्रिकल्स जो हैं आर इन अ रिलैक्स्ड स्टेट। तो इस रिलैक्स स्टेट में क्या होगा? हमारा जो ब्लड है वो कैसे मूव करेगा? ब्लड का फ्लो कहाँ से है? ब्लड आ रहा है हमारा सुपीरियर और इन्फीरियर वीना केवा से राइट एट्रिया में, ठीक है, और यहाँ हमारा पल्मनरी वेन से लेफ्ट एट्रिया में। ठीक है, तो ऐसे हमारा हो रहा है ब्लड मूव। इसमें क्या होगा? हमारा सेमीलूनर वाल्व्स जो हैं वो रहेंगे क्लोज्ड। ठीक है, ब्लड जो है वो मूव कर रहा है हमारा यहाँ एट्रिया में। जब बहुत ज़्यादा एट्रिया में फिल हो जाएगा तो क्या होगा? प्रेशर बनेगा एट्रिया में, और ये जो हमारे एवी वाल्व्स हैं, विच इज़ द बाइकास्पिड एंड ट्राइकास्पिड वाल्व, वो ओपन हो जाएंगे। एवी वाल्व ओपन हो जाएंगे, सेमीलूनर वाल्व्स बंद रहेंगे। और एवी वाल्व ओपन हो जाएंगे तो ब्लड जो है वो मूव करना स्टार्ट कर देगा। कहाँ से? राइट एट्रिया से राइट वेंट्रिकल में, और लेफ़्ट एट्रिया से लेफ़्ट वेंट्रिकल में। तो अराउंड 70% जो है हमारा ब्लड वो मूव कर जाता है जॉइंट डायस्टोल में, एट्रिया से वेंट्रिकल में। ठीक है, 70% ब्लड मूव्स फ्रॉम एट्रिया टू द वेंट्रिकल्स। ठीक है, अब क्या हुआ? यहाँ पे हमारा एक ऐसे नोड है, ठीक है, ये हम पढ़ चुके हैं पिछली वीडियो में। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप जाके देख सकते हैं। कंडक्शन सिस्टम ऑफ हार्ट की मैंने वीडियो बना रखी है। ये हमारा ऐसे नोड है। ऐसे नोड क्या होता है? पेस मेकर ऑफ द हार्ट होता है, नेचुरल पेस मेकर ऑफ हार्ट। अब ये ऐसे नोड एक एक्शन पोटेंशियल जनरेट करेगा। ठीक है, जब इसने एक्शन पोटेंशियल जनरेट करी तो उससे क्या होगा? एट्रिया जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, तो एट्रियल सिस्टोल होगा। ऐसे नोड ने एक्शन पोटेंशियल जनरेट करी, उससे क्या हो गया? हमारा एट्रिया जो है वो कॉन्ट्रैक्ट हो गया,
और ये हो गया हमारा एट्रियल सिस्टोल। अब जब एट्रियल सिस्टोल होगा तो क्या होगा, देयर इज़ विल बी एन इंक्रीज इन ब्लड फ्लो, क्योंकि कुछ कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, हमारा एक चेम्बर कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, तो ब्लड का जो फ्लो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा, ज़्यादा तेज़ी से ब्लड जो है वो एट्रिया से वेंट्रिकल में मूव करेगा। करेक्ट। तो अराउंड 30% ऑफ जो ब्लड है वो हमारा इस टाइम पे एट्रिया से वेंट्रिकल में मूव करता है। ठीक है। अब क्या हुआ, यही एसए नोड की जो एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुई थी वो अब मूव करेगी हमारे एवी नोड पे, और फिर पूरे बंडल ऑफ हिस से पूरे वेंट्रिकुलर मस्कुलेचर में और वेंट्रिकुलर सिस्टोल कराएगी। तो एवी नोड पे आइए, एवी नोड एंड देन बंडल ऑफ हिस जो है वो हमारा क्या कराएगा, वेंट्रिकुलर सिस्टोल कराएगा। राइट। एक और पेन यूज़ कर लेती हूँ मैं। बंडल ऑफ हिस से वेंट्रिकुलर सिस्टोल हो गया। अब जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल हुआ तो वेंट्रिकल्स में बहुत ज़्यादा प्रेशर बन गया। राइट। तो अब हमें ब्लड कहाँ मूव कराना है, ब्लड मूव करेगा हमारा इस डायरेक्शन में, यहाँ से यहाँ पे। करेक्ट। और यहाँ लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा में, दिस इज़ द राइट वेंट्रिकल, एंड दिस इज़ द लेफ्ट वेंट्रिकल। राइट। ये हमारा एओर्टा में मूव होना चाहिए ब्लड वेंट्रिकल से, और लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा में होना चाहिए, और राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी में। इतना तो आई थिंक आप सबको पता ही होगा। ठीक है। तो हमें बैक फ्लो ऑफ ब्लड नहीं चाहिए, तो इसलिए क्या होगा, एवी नोड जो है क्लोज हो जाएगा, और सेमी लूनर वाल्व जो हैं, सॉरी एवी नोड नहीं, एवी वाल्व्स जो हैं, एवी वाल्व्स क्लोज हो जाएंगे, और सेमी लूनर वाल्व्स जो हैं वो ओपन हो जाएंगे। तो क्या होगा, ब्लड विल मूव फ्रॉम वेंट्रिकल्स टू एओर्टा एंड पल्मोनरी आर्टरी। करेक्ट। तो अब पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा से बाकी सारे ऑर्गन्स को हमारा ब्लड मिल जाएगा। अब इसके बाद क्या होगा, अगेन जब वेंट्रिकल्स खाली हो गए, ठीक है, तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल ख़त्म हो गया, अब वेंट्रिकल भी डायस्टोल में चले गए। वेंट्रिकल सिस्टोल जब हो रहा था, इट कोइंसाइड्स विद एट्रियल डायस्टोल। ठीक है। जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल हो रहा है तभी हमारा एट्रियल डायस्टोल भी होगा। तो एट्रिया तो हमारा पहले से ही रिलैक्स स्टेट में था। उसके बाद हमारा वेंट्रिकल सिस्टोल जब हो गया, जब सारा कॉन्ट्रैक्शन होके ब्लड हमारा मूव कर गया, तो वेंट्रिकुलर भी डायस्टोल में हो गया। तो अगेन बैक वी केम टू जॉइंट डायस्टोल, और फिर से बोथ एट्रिया एंड वेंट्रिकल विल बी इन द रिलैक्स स्टेट। उसके बाद सेमिलूनर वाल्व्स क्लोज हो जाएंगे, क्योंकि अगेन हमें बैक फ्लो ऑफ ब्लड नहीं चाहिए, और कोई ब्लड है ही नहीं हमें मूव करने के लिए सेमिलूनर वाल्व्स में। तो अगेन सेमिलूनर वाल्व्स बंद हो जाएंगे, एवी वाल्व्स खुल जाएंगे, एंड ब्लड विल स्टार्ट टू मूव फ्रॉम द एट्रिया टू द वेंट्रिकल्स। ठीक है, ईजी सा है बहुत। जब हमारा एवी वाल्व क्लोज होते हैं, ठीक है, तब होती है हमारी फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस, और जब हमारे सेमिलूनर वाल्व्स क्लोज होते हैं तब होती है हमारी सेकेंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस। तो ये हम एक बार देख लेते हैं। मैं आपको टाइम ड्यूरेशन भी बता देती हूँ कि कितना टाइम ड्यूरेशन होता है कार्डियक साइकिल का। सो 1 कार्डियक साइकिल टेक्स अबाउट 0.8 सेकेंड्स। ठीक है। अब पहले होगा एट्रियल सिस्टोल। एट्रियल सिस्टोल हमारा हो जाता है अराउंड 0.1 सेकेंड में। ठीक है। उसके बाद होगा हमारा वेंट्रिकुलर सिस्टोल। वेंट्रिकुलर सिस्टोल हमारा होता है अराउंड 0.3 सेकेंड्स लेगा, एंड दिस इज जॉइंट डायस्टोल विच टेक्स अबाउट 0.4 सेकेंड। तो कुल मिला के कितना हो गया, 0.8 सेकेंड। राइट। नाउ जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल हुआ तो हमारे एवी वाल्व्स क्लोज हुए थे, एवी वाल्व क्लोज, और जब एवी वाल्व क्लोज हुए तो हमारी फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस हुई।
जिसको हम क्या बोलते हैं, लब। लब जो होती है वो लो पिच्ड साउंड होती है, एंड इट इज़ फॉर अ लॉन्गर ड्यूरेशन एज कंपेयर टू द सेकेंड हार्ट साउंड। ठीक है, जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल फिनिश हो गया, जब वेंट्रिकुलर भी हमारा उसमें आ रहा था डायस्टॉल में, तब क्या होगा, तब होगी हमारी सेमीलूनर वाल्व्स क्लोज, जो कि हमारा प्रोड्यूस करेगा सेकेंड हार्ट साउंड। करेक्ट। तो जब सेकेंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस हुई, इसको हम क्या बोलते हैं, डब। राइट, दिस इज हाई पिच्ड एंड ऑफ शॉर्टर ड्यूरेशन। तो जो धक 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 हम बोलते हैं वो एक्चुअल में लब डब होता है। ठीक है, तो धक धक की जगह लब डब हो रहा होता है। तो एक एट्रियल जो है हमारा एवी, जो हमारा फर्स्ट हार्ट साउंड है वो होगी यहाँ पे जब एवी वाल्व क्लोज होंगे, और सेकेंड हार्ट साउंड हमारी प्रोड्यूस होगी जब हमारा वेंट्रिकुलर सिस्टोल फिनिश होगा, वेंट्रिकुलर डायस्टॉल शुरू होगा और हमारा सेमीलूनर वाल्व्स जो हैं वो क्लोज हो जाएंगे। राइट, नाउ इफ़ वी टॉक अबाउट ईच वेंट्रिकल जो है pumps out in each cardiac cycle about 70 milliliters of blood, जिसको हम क्या बोलते हैं, स्ट्रोक वॉल्यूम। ठीक है, और ये मैंने पिछली वीडियो में बता रखा है कि नंबर ऑफ हार्ट बीट्स पर मिनट कितना होता है, इज 72, अराउंड 72, 75 लेके चलते हैं, एवरेज हम 72 बोलते हैं। तो कार्डियक आउटपुट कितना होगा, कार्डियक आउटपुट होता गया, पहले हम ये देख लेते हैं। कार्डियक आउटपुट इज द अमाउंट ऑफ ब्लड pumped out by each ventricle in 1 minute। स्ट्रोक वॉल्यूम क्या था, द अमाउंट ऑफ ब्लड पम्प्ड आउट बाय ईच वेंट्रिकल इन 1 कार्डियक साइकिल। करेक्ट, और कार्डियक आउटपुट क्या है, द अमाउंट ऑफ ब्लड पम्प्ड आउट बाय ईच वेंट्रिकल इन 1 minute। So cardiac output is stroke volume into what? Into the number of heartbeats per minute। क्योंकि एक कार्डियक साइकिल में कितना ब्लड पंप हुआ वो होगी हमारी स्ट्रोक वॉल्यूम, और जितनी बार हमारा हार्ट बीट करेगा उतनी बार जो है वो ब्लड बाहर निकलेगा, पंप आउट होगा। तो स्ट्रोक वॉल्यूम इनटू नंबर ऑफ हार्ट बीट्स पर मिनट इज द कार्डियक आउटपुट। स्ट्रोक वॉल्यूम इज अराउंड 70 milliliter and number of heartbeats is 72, so it comes around 5040 milliliters or approximately 5 liters so per minute, 5 liters per minute। so cardiac output जो है वो हमारा है 5 liters per minute। ठीक है, तो ये हो गया हमारा एक ऑर्डिनरी इंसान के अंदर, इन एन ऑर्डिनरी पर्सन। पर जब हम एथलीट्स की बात करते हैं, एथलीट्स ट्रेन करते हैं, राइट,
एथलीट्स अपने आप को ट्रेन करते हैं, तो एथलीट्स अराउंड कार्डियक आउटपुट अपना कितना प्रोड्यूस कर सकते हैं जब वो एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, क्योंकि वो तो बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, वो बहुत ज़्यादा एफर्ट डालते हैं अपनी कार्डियोवैस्कुलर एक्टिविटी को इंक्रीज़ करने में। तो एथलीट्स अराउंड 5 to 6 टाइम्स ज़्यादा कार्डियक आउटपुट प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो अराउंड 5 to 6 टाइम्स हायर कार्डियक आउटपुट होता है एथलीट्स का जब वो एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, ड्यूरिंग एक्सरसाइज। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारी हार्ट बीट इंक्रीज हो रही है। अगर हमारी हार्ट बीट इंक्रीज होगी और हमारी स्केलेटल मसल को ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए, डिमांड जो है वो इंक्रीज़ हो रही है स्केलेटल मसल की ऑक्सीजन के लिए, राइट। तो उससे क्या होगा, और हमारी हार्ट बीट भी इंक्रीज़ हो रही है, तो हमारा ब्लड जो हार्ट जो है वो ज़्यादा पंप करेगा ब्लड, एंड इवेंचुअली इट्स पंप्स आउट अराउंड 5 to 6 टाइम्स मोर कार्डियक आउटपुट। तो और नॉर्मली भी जो एथलीट्स का कार्डियक आउटपुट होता है, इट इज़ हायर देन ऑर्डिनरी पीपल। CO is cardiac output. It is not carbon monoxide, it is cardiac output in this case, ठीक है। तो आई होप आप सबको सब कुछ समझ आ गया होगा क्या होती है कार्डियक साइकिल। कार्डियक साइकिल इज़ अ रिपीटिंग पैटर्न ऑफ कंट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन ऑफ बोथ एट्रिया एंड वेंट्रिकल्स। या हम हार्ट के बारे में बात कर देते हैं। 3 चीज़ें होती हैं कार्डियक आउटपुट में। एक तो हम एट्रियल सिस्टॉल के बारे में बात करेंगे, वेंट्रिकुलर सिस्टॉल एंड जॉइंट डायस्टॉल। एट्रियल सिस्टॉल में हमारे एवी वाल्व्स ओपन होंगे और ब्लड जो है वो मूव करेगा एट्रिया से वेंट्रिकल्स में। वेंट्रिकुलर सिस्टॉल में एट्रियल डायस्टॉल होगा और हमारा एवी नोड जो है वो इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल को आगे मूव कराएगा और एवी वाल्व्स हमारे क्लोज हो जाएंगे, सेमील्यूनर वाल्व्स हमारे ओपन हो जाएंगे और ब्लड विल मूव फ्रॉम दी वेंट्रिकल्स टू दी एओर्टा एंड द पल्मोनरी आर्टरी। जॉइंट डायस्टॉल में क्या होता है, बोथ एट्रिया एंड वेंट्रिकल्स जो होते हैं वो एक रिलैक्स स्टेट में होते हैं, सेमील्यूनर वाल्व्स जो होते हैं वो बंद हो जाते हैं, एवी वाल्व्स ओपन हो जाते हैं एंड ब्लड इज़ मूविंग फ्रॉम एट्रिया टू द वेंट्रिकल्स, राइट। उसके बाद 0.8 सेकेंड्स लेती है हमारी एक कार्डियक साइकिल। दिस इज़ इम्पॉर्टेंट। ऐसे ये क्वेश्चन आ सकता है कि कितने टाइम की कार्डियक साइकिल होती है। एट्रियल सिस्टॉल कितने टाइम का होता है, 0.1 सेकेंड का। वेंट्रिकुलर सिस्टॉल कितने टाइम का होता है, 0.3 सेकेंड। एंड जॉइंट डायस्टॉल इज 0.4 सेकेंड। एवी वाल्व जब क्लोज होगा तो हमारी फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी, लब। सेमीलूनर वाल्व्स जब क्लोज होंगे तो हमारी सेकेंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी, विच इज़ डब। और उसके बाद कार्डियक आउटपुट है। कार्डियक आउटपुट क्या होता है, द अमाउंट ऑफ ब्लड पम्प्ड आउट बाय ईच वेंट्रिकल इन 1 minute, विच इज़ स्ट्रोक वॉल्यूम इनटू नंबर ऑफ हार्ट बीट्स पर मिनट, विच इज़ अराउंड 5 liters per minute, ठीक है। एथलीट्स का कार्डियक आउटपुट ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू नॉर्मल पीपल। दे हैव 5 to 6 times higher cardiac output during exercise. I hope you like this video. Please like, share and subscribe to Bionatology. Thank you so much.